Good morning, students. I am Ashutosh, and you are welcome to my online classes of LSRW of English. बच्चों, हमने कंप्लीट किया अभी तक 18 पार्ट्स LSRW ऑफ इंग्लिश के। अब आज है आपका 19th पार्ट, और आज जानते हैं साउंड ऑफ AW। साउंड ऑफ AW, जिसकी आवाज, जिसकी साउंड है वो आती है आ या फिर ओ। ये आ के रूप में साउंड आती है, आ के रूप में। चलिए आइए देखते हैं, इससे जुड़े हुए कुछ राइमिंग वर्ड्स और उनके मीनिंग्स जानते हैं। देखिए बच्चों, PAW, इसको पढ़ेंगे पा। पा, पा मीन्स पाँव, पैर, पंजा। ओके। SAW, सॉ। SAW, सॉ। सॉ मीन्स देखा। सी का जो है वो पास्ट फॉर्म होता है सा। सॉ मीन्स देखा। LAW, लॉ। LAW, लॉ। लॉ मीन्स कानून, नियम, कानून। STRAW, इसको पढ़ेंगे स्ट्रॉ। स्ट्रॉ मीन्स घास, फूस, वो पुआल। कभी शरबत या कभी हमने जूस वगैरह पिया तो उसमें एक पाइप आती है, उसको भी स्ट्रॉ ही बोलते हैं। तो ये हो गया स्ट्रॉ। और DRAW, ये हो गया आपका ड्रॉ। ड्रॉ मीन्स खींचना, बनाना, चित्र वगैरह। इसके बाद आपका आता है CRAW, क्रा। क्रा, क्रा मीन्स होता है पोटा। आपने पेट तो सुना होगा, स्टोमक, ये है पोटा। चिड़ियों के शरीर में एक पाचन तंत्र का, डाइजेस्टिव सिस्टम का एक पार्ट है, वो है आपका क्रा। ठीक है, हाँ, जहाँ पे पचता है, डाइजेस्ट होता है। तो ये पक्षियों में पाया जाता है क्रा। अगला है RAW, इसको पढ़ेंगे रॉ। रॉ, रॉ मीन्स कच्चा। फल जब कच्चे होते हैं तो बोलते हैं रॉ फ्रूट्स। ठीक है, रॉ मीन्स कच्चा। HAW, हा। हा नहीं, हा। हा के ऊपर में चांद है, हा। हा मीन्स बड़बड़ाना। कुछ लोग अपने मन ही मन खुद ब खुद बोलते हैं, उसको बोलते हैं बड़बड़ाना। तो हा मीन्स बड़बड़ाना। और MAW, मा। मा मीन्स मुंह, जिसको माउथ बोलते हैं। तो बच्चों, ये था साउंड ऑफ AW, जिसका साउंड आता था आ की तरफ। सब में आप देख रहे होंगे यही साउंड, यही आवाज आ रही है। और ये थे राइमिंग वर्ड्स, और उसको पढ़ने के लिए इस तरह तरीका और उसके मीनिंग्स। उम्मीद है बच्चों आपने जरूर समझा होगा। आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगली कक्षा की अगली वीडियो में कुछ नई जानकारी, कुछ नए साउंड के साथ। थैंक यू।